الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین محترم جیسا کہ آپ کے علم میں ہے خطاب جمعہ میں بطور مطالعہ قرآن کریم سورۃ البقرہ کی آیت 29 تک ہم کر چکے تھے، آج آیت نمبر 30 سے آغاز کرنا ہے، اور یہ اگلا جو رکوع ہے آپ کہہ لیجئے کہ رکوع نمبر 4 ہے، اس کی آواز سلو کر دیجیے گا، بالکل سلو آواز دیجیے، اس کی بہت لاؤڈ آواز ہوتی ہے، آواز سلو، ہاں ہلکی ہلکی آواز ہو بس، تاکہ تو یہ سورۃ البقرہ کی آیت 30 ہے، اور رکوع کے اعتبار سے یہ چوتھا رکوع ہے، اور اس رکوع کے اندر اللہ کریم نے جناب آدم علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا ہے، ایک اعتبار سے یہ مکالمہ بھی ہے جو جناب آدم علیہ السلام فرشتوں اور اسی طریقے سے جان لیجئے کہ یہ ابلیس کے درمیان ایک معاملہ ہے، آدم علیہ السلام اور فرشتوں کے درمیان تو ایک وہ معاملہ ہے جو علمی اعتبار سے بھی ہے، خلافت کے اعتبار سے بھی ہے، اور اس رکوع کے اندر علمی اعتبار سے دو تقسیمیں بھی مفسرین نے فرمائی ہے، تو یہ مختصر سا آپ یوں کہہ لیجئے ایک وضاحت کا معاملہ ہے، تو آغاز کرتے ہیں مطالعے کا، اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، بلکہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، جب اللہ کریم نے فرشتوں سے مخاطب ہوئے فرمایا کہ میں زمین پر ایک نائب بنانے والا ہوں اور خلیفہ بنانے والا ہوں، یہ بھی کہہ سکتے ہیں، تو اب یوں کہہ لیجئے، پھر مزید فرمایا قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، تو جب یہ اللہ کریم نے مخاطب ہو کر فرشتوں سے یہ بات کی تو فرشتوں کا کیا جواب ہوا، انہوں نے کہا کہ آپ ایسے انسان کو نائب بنانے والے ہیں کہ جو زمین میں فساد بنائے گا اور خون ریزی کرے گا، یعنی یہ فرشتوں کے علم کی بات ہے کہ آپ کے لیے ہم تو کافی ہیں، یہ ان کا علم تھا، ان کی علم کی وسعت تھی، اس کے تحت انہوں نے بات کی جو کہ آیت کے اگلے حصے میں بھی آ رہا ہے وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، ہم ہی ہیں جو آپ کی تقدیس بیان کرتے ہیں، پاکی بیان کرتے ہیں اور آپ کی تعریف و تحمید بیان کرتے ہیں، تو یہ اللہ کا فرشتوں سے مکالمہ یا اللہ کریم مخاطب ہو کر فرشتوں سے بات چیت، پھر فرشتوں کا اللہ کریم سے ایک جواب، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر مخاطب ہو کر فرمایا قال انی اعلم ما لا تعلمون، بے شک جو میں جانتا ہوں وہ آپ جانتے نہیں، یعنی جو میرا علم ہے وہ کامل ہے اور آپ کے علم میں کمزوری ہے، اب جان لیجئے کہ جو نائب ہوتا ہے، جو خلیفہ ہوتا ہے، اس حوالے سے
जरा सा हमें पीछे जाना पड़ेगा। 1947, 1947 से पहले जब हम अंग्रेजों के गुलाम थे, ज़हनी एतबार से आज भी हम कम गुलाम हैं, लेकिन उस जमाने में हम ज़हनी भी गुलाम थे और अमली एतबार से भी गुलाम थे। तो उस जमाने में एक इंग्लिस्तान में हुकूमती सतह पर एक बादशाह हुआ करता था, और दिल्ली में एक वॉइस रॉय के नाम से, यानी जो नाइब उनका होता था वो दिल्ली में होता था। अब होता यह था कि जो बादशाह है, वक्त का जो हाकिम है, उसकी तरफ से जो हुक्म आ रहा है, तो ये जो वॉइस राय है ये बाकायदा जो है उस हुक्म की तामील करता और बाकायदा वो सारी की सारी अहकाम अमली शक्ल में उसको इख्तियार करवाने की कोशिश करता। बज़ाहिर ये जो बादशाह था, वक्त का जो हाकिम था, छुपा हुआ था, और इनकी जो तालीमात है, इनके जो अहकाम है, इनके जो ऑर्डर्स हैं, ये वॉइस रॉय को पहुंचाए जाते थे और ये वॉइस रॉय आगे फिर इनको पार्सल करता था। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात यहां ये समझ लीजिए कि वो जो वॉइस रॉय था, जब वो हुक्म देता, चाहे वो जिस एतबार से भी हो, तो वो अमल उनको करना होता था इलाकाई सतह पर, इलाकाई लोग, तो उसमें चू चरा नहीं कर सकते, बल्कि एक आमली शक्ल को नाफिज करने के लिए सख्ती से उनके साथ ये रवैया इख्तियार किया जाता। तो गोया कि आप यूं समझ लीजिए कि बज़ाहिर तो वक्त का जो हाकिम है, वक्त का जो बादशाह है, इंग्लिस्तान में है, और उनका जो नाइब है वो दिल्ली में है। तो अब उनके अहकाम आ रहे हैं और ये क्या कर रहे हैं, इंप्लीमेंटेशन कर रहा है, और ये जैसे भी हैं, चाहे ये इकदामात उसको अच्छे लग रहे हैं इलाकाई लोगों को, शहरी लोगों को, चाहे नहीं लग रहे, अमल करना है, और उसमें किसी की हिम्मत भी नहीं, मजाल भी नहीं कि वो उस ऑर्डर को ठुकरा दे। तो यूं समझिए, ये तो एक मिसाल है, यही वजह है कि सबसे बड़ा जो हाकिम है, सबसे बड़ा जो बादशाह है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन है, अल्लाह करीम है, रब्बे कायनात है, तो वो क्या है, असल बादशाह है। अब उन्होंने अपने जो नाइब हैं वो मुकर्रर कर दिए हैं, अपने जो खलीफा हैं वो मुकर्रर कर दिए हैं। पहले तो ये हुआ करता था, ये सारे जो खलीफा होते थे ये अल्लाह की तरफ से मुकर्रर करता था अंबिया अलैहिस्सलाम की शक्ल में, और ये भी आपके इल्म में होगा कि कोई कम बेश 1.25 लाख अंबिया अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और उन्होंने अल्लाह के अहकाम को दूसरों तक पहुंचाया। यहां नुक्ते की बात, इल्मी बात है, और मुमकिन है मेरी बात से इख्तलाफ भी हो जाए। ये जो इंग्लिस्तान में था वक्त का हाकिम, ये छुपा हुआ था। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हर जगह है, वल अव्वल, पहले भी अव्वल, वल आखिर, और आखिर में भी अल्लाह, वल जाहिर, जाहिर में भी अल्लाह, वल बातिन, और बातिन में भी अल्लाह। तो इस एतबार से तो हर जगह अल्लाह है, लेकिन मिसाल के तौर पर एक इल्मी बात आ रही, उसमें मैं आपको समझा रहा हूं कि गोया कि इस एतबार से भी अल्लाह करीम बराए रास मुझसे बात नहीं कर रहा, आपसे या मुझसे। थोड़ा सा आगे आ जाए, यहां पे आ जाए, ये करीब आ जाए बेटा, यहां बिल्कुल करीब करीब बैठ जाए, और बाकी जो लोग हैं उनको भी बुलाएं यहां करीब बैठे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन भी एक एतबार से बराए रास हमसे मुखातिब नहीं होता, अपने नाइबीन, अपने जो खलीफा हैं वो भेजता है। ये एक बात हो गई इल्मी बात। अब मजीद इसके जिमन में चंद बातें और भी समझ लें, वो क्या है कि देखिए कि इल्म की भी दो किस्में हैं, एक वो इल्म है
मिसाल के तौर पर चंद हजार साल पहले आग इजाद की गई, वो किस तरह से की गई कि हमारे बड़े जो जद्दे अमजद थे उन्होंने देखा कि पहाड़ से पत्थर गिरता है और नीचे पत्थर है, पत्थर से पत्थर टकराता है और उससे आग की चिंगारियां निकलती हैं। तो गोया कि अब उन्होंने इस पर रिसर्च और तहकीक करना शुरू कर दी। गोया के फिर उन्होंने आग को तैयार किया, फिर आग के जरिए से जितने भी मुझे और आपको फायदे पहुंच सकते थे वो पहुंचाए। ये एक मिसाल हो गई। अब दूसरी मिसाल ये समझ लीजिए, एक इल्म वो है जो मेरा और आपका तहकीकी है, जमीन पर मुख्तलिफ हम रिसर्च और तहकीक करते हैं और तहकीक के नतीजे में जो हमें इल्म मयस्सर होता है उस पर हम काम करते हैं, तो उससे अब तरक्की चल रही है। एक ये इल्म है। एक वो इल्म है इन हुआ इल्ला वहयू यूहा, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मुझे और आपको मिला है। तो वो कि इस इल्म की मिसाल जो जमीनी इल्म है इसकी मिसाल तो यूं समझिए कि गोया के हवा से खमसा, मिसाल के तौर पर मैं आंख से देखता हूं, कान से सुनता हूं, तो इसके नतीजे में जो मुझे इल्म मयस्सर आता है उसका नतीजा निकाल कर फिर किताबी हम लिख देते हैं। ये एक इल्म हो गया। दूसरा इल्म चखने की शक्ल है, यानी एक वो चीज जो चखने से हासिल होती है, उसका टेस्ट कैसा है, उसका जायका कैसा है, और फिर उसको चखने के बाद जो है हम अपने दिमाग में सेव कर लेते हैं और उस पर कई किताबें लिख देते हैं। फिर इसी तरीके से एक वो इल्म जो हम दिमाग और अकल से हासिल करते हैं, सोच विचार करते हैं, तो वो जो नतीजा निकलता है तो उस पर किताबें लिख देते हैं, फिर उस पर बाकायदा तहकीक और रिसर्च होती है, तो उससे ही इल्म हासिल होता है। गोया कि एक वो इल्म जो हवा से खमसा से है, कभी हम अपना इल्म बढ़ा रहे होते टेस्ट के जरिए से, चखने के जरिए से, जायका के जरिए से, कभी बसारत के जरिए से, कभी समात के जरिए से, कभी अकल के जरिए से। ये वो इल्म है जो मेरी और आपकी तहकीक रिसर्च के नतीजे में मुझे और आपको बेनिफिट्स दे रहा है, फायदे दे रहा है। लेकिन एक वो इल्म है जो इन हुआ इल्ला वही यूहा, जो अल्लाह करीम की तरफ से अंबिया अलैहिस्सलाम को बतौरे मुकर्रर करदा इल्म मिलता है। अब पहले तो अल्लाह सुबहान व तआला, जैसे कि मैंने अर्ज किया इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, अल्लाह करीम जो है जमीन पर क्या बनाने वाला है, खलीफा नाइब। चूंकि आपके इल्म ही होगा कि तीन मखलूकात हैं, कितनी मखलूकात हैं, तीन मखलूकात हैं। आसान से अल्फाज में कहूं फिर उसकी मैं वजाहत भी करूंगा, नारी, नूरी और खाकी। ये बड़े आसान लफ्ज है। अब इसको मैं एक्सप्लेन करता हूं। नारी से मुराद क्या हो सकती है, जिन्नात। नूरी से मुराद क्या हो सकती है, फरिश्ते। खाकी से मुराद क्या हो सकते हैं, मैं और आप। खाकी यानी मिट्टी से। अब मिट्टी, मैं और आप वर्ड यूज करते हैं, पानी और मिट्टी जब मिलती है तो एक गारे की शक्ल बन जाती है, उस गारे से मुझे और आपको अल्लाह करीम ने तख्लीक किया। ये जो वाकया है इससे पहले क्या था, अब मैंने आपकी खिदमत में ये बात अर्ज की है कुरान की तफसील के तनाजुल में कि क्या कहा जब अल्लाह ने कहा कि मैं जमीन पर एक नाइब बनाने वाला हूं, तो फरिश्तों ने क्या जवाब दिया, आप ऐसे ऐसी मखलूक को पैदा करने वाले हैं, नंबर एक, जो क्या करेगी, जमीन में फसाद करेगी, नंबर दो, और खून खराबा करेगी, वो यस्फिकुद्दिमा, खून खराबा करेगी, तो लिहाजा क्या जरूरत है। अब आपके जहन में आ रहा होगा कि अल्लाह करीम तो इस बात को ज्यादा बेहतर जानता है फरिश्तों से, क्योंकि जो फरिश्तों को अल्लाह ने इल्म दिया है वो तो एक एतबार से दिया गया है ना, वो कामिल तो मुमकिन नहीं, जो इल्म देने वाला है वो कामिल होगा।
मुकम्मल इल्म तो अल्लाह के पास है ना। तो इस एतबार से ये समझ लीजिए कि इसमें क्या हिकमत हो सकती है। देखें, एक हिकमत तो ये हो सकती है कि फरिश्ते ने दो बातें की, खून खराबा और फसाद, कि हमसे पैदा होने से पहले, अल्लाह ने हमें पैदा करने से पहले अल्लाह ने किसको पैदा किया था? जिन्नात को। किसको पैदा किया था? जिन्नात को पैदा किया था। ये जो जिन्नात थे ये आपस में क्या कर रहे थे? खून खराबा कर रहे थे। एक तो फरिश्तों की ये तहकीक थी, जो तजर्बा था उसके तजर्बे के नतीजे में ये बात बता रहे थे कि मेरे मालिक, पहले भी तो आपने मखलूक पैदा की हुई है ना जिन्नात, वो भी आपस में क्या कर रही है? खून खराबा कर रही है, और अब आप मजीद इंसानों को पैदा करने जा रहे हैं तो वो भी खून खराबा करेंगे। अच्छा, ये एक हिकमत होगी। अब मजीद आगे बढ़े, दूसरी बात क्या है? मैं और आप अल्लाह की अब क्या क्या बयान कर रहे हैं? तस्बीह, अल्लाह की तारीफ बयान कर रहे हैं, अल्लाह की पाकी बयान कर रहे हैं। ये घर किसका है? अल्लाह रब्बुल आलमीन का। अल्लाह का घर और अल्लाह की तस्बीह और अल्लाह की तारीफ और अल्लाह की पाकी बयान कर रहे हैं। तो ये अल्लाह को मतलूब तो नहीं है बाजाहिर, ये मुझे मतलूब है, आपको मतलूब है, ताकि मुझसे मेरा अल्लाह राजी हो जाए। तो फरिश्तों ने कहा, मेरे मालिक, हम भी तो आपकी तस्बीह बयान करते हैं, हम भी तो आपकी तारीफ बयान करते हैं, हम भी तो आपकी पाकी बयान करते हैं, तो क्या जरूरत पड़ी? क्या ख्याल है? तो आपको अब क्या जरूरत पड़ी है इनकी सारी की सारी चीज जो है वो पैदा करने के लिए हासिल? तो अल्लाह ने जवाब दिया, काल इन्नी आलमु मा ला तालमून, जो मैं जानता हूं वो आप नहीं जानते। अच्छा, अब मजीद अगली आयत जो है, जो आयत 31 है, उसमें अल्लाह क्या फरमाता है? वअल्लमा आदम अल अस्मा। अब ये वाकया मजीद आगे बढ़ रहा है। अल्लाह करीम ने आदम अलैहिस्सलाम को कुछ चीजों के नाम, सारी की सारी चीजों को आप यूं कह लीजिए समझा दिए, नाम बता दिए, अशिया का इल्म, जमीनी इल्म, चीजों का इल्म, ये सारी चीजें जो है वो अल्लाह ने समझा दी, बता दी, सिखा दी। सुम्मा मलाइका, यही वो अशिया या यही वो सवालात या यही वो इक्वेशन जो है किससे किए गए? फरिश्तों के सामने किए। फकाल अम बी ऊनी बी असमा यहा उलाई इन कुन तुम सादिकीन। अब इन माफ कीजिएगा, अब इन चीजों के नाम बताइए जो मैं आपसे सवाल कर रहा हूं, अगर तुम सच्चे हो अपनी बात में। तो गोया कि आप यूं कह लीजिए कि एक एतबार से यहां यह बात भी सिखाई जा रही है, एक इल्मी बात है कि बजाहिर तो फरिश्ते सही बात कर रहे हैं, बजाहिर तो फरिश्ते सही बात कर रहे हैं कि फसाद होगा और साथ में क्या होगा? खून खराबा होगा। लेकिन इसमें एक बात यह भी समझ लीजिए कि चूंकि ये जो इल्म है ना, इल्म, इसकी मुख्तलिफ शाखें और ब्रांचेज हैं, स्पेशलाइजेशन है। मिसाल के तौर पर अगर मैं आज की जदीद इस्तलाह में बात करूं, कोई मैथमेटिक्स में PhD कर रहा है, स्पेशलाइजेशन कर रहा है, कोई फिजिक्स में कर रहा है, कोई बायोलॉजी में कर रहा है, कोई अरबी में कर रहा है, मुख्तलिफ मजामीन है। अब जिस में कोई जो स्पेशलिस्ट करता है ना, तो वो उसको बेहतर जानता है, स्पेशलाइजेशन करता है, वो उसको बेहतर जानता है, और बाकी जो उलूम है उसमें बहुत ही कम उसको इल्म होता है, क्योंकि वो एक इल्म की तरफ चला गया है। यही ये समझ लीजिए कि अल्लाह करीम ने जो फरिश्तों को इल्म दिया है वो एक एतबार से महदूद है। इसकी मिसाल यूं समझिए, कभी के कभी अल्लाह सुभान व तआला फरिश्तों को बारिश का इल्म देकर बारिश के मामलात पर मुसख्खर कर देता है, कभी जमीनी इल्म देकर जमीनी मामलात पर अल्लाह करीम फरिश्तों को मुकर्रर कर देता है, कभी पहाड़ों का इल्म देकर पहाड़ों की सारी जो जिम्मेदारियां हैं वो अल्लाह करीम फरिश्तों को दे देता है। इसकी मिसाल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से आप सीखें, आपको समझ में आएगा। एक दफा ऐसा हुआ, ये वाकया बड़ा मारूफ है, आप सबके इल्म में हो शायद, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ताइफ तशरीफ ले गए, आपको वहां पे क्या मारे गए? पत्थर। और उन पत्थरों के नतीजे में आपकी पिंडलियों से खून जारी हुआ, और नबी अलैहिस्सलाम काफी वक्त जो है वो आप दौड़े हैं। अब यहां पर क्या होता इल्मी एतबार से? अल्लाह खुद बराए रास नबी अलैहिस्सलाम से मुखातिब होता कि मैं चाहूं
तो ये पहाड़ों को मिला दूं, और पहाड़ों के दरमियान एक वादी ताइफ की है, ये बिल्कुल सिमट के रह गए और ये बिल्कुल रेजे रेजा हो जाए। ये बात बनती थी अल्लाह की, कर सकता था, लेकिन अल्लाह ने क्या किया, अपने इल्म के मुताबिक उन फरिश्तों को भेजा जो ड्यूटी पर मामूर और मुकर्रर थे पहाड़ों के एतबार से, यानी पहाड़ों की ड्यूटी थी। वो पहाड़ों वाले फरिश्ते नबी अलैहि सलाम की खिदमत में हाजिर हुए, कहने गए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हुक्म दें, आप हमें हुक्म दें कि हम इन दो पहाड़ों के दरमियान जो वादी ताइफ है इनको मिला देते हैं और ये लोग मिलेंगे नहीं। तो ये अजब कहानी है। नबी अली सलाम ने फिर आपने फरमाया नहीं, ये नहीं तो इनकी औलाद थी। फिर उन्हीं खानदान में से मोहम्मद बिन कासिम आए और जो सिर को फतह किया। तो कहने का मकसद ये कि ये अल्लाह करीम की एक हिकमत है कि अल्लाह करीम ने हर चीज को इल्म दिया है, लेकिन हर इल्म उसमें स्पेशलाइजेशन की हुई है। कोई बारिश का इल्म पर मामूर है, ड्यूटी पर मामूर है, कोई जमीनी मसाइल या मामलात पर मामूर है, कोई समंदर, दरिया, पहाड़, ये सारी चीजें जो अल्लाह ने कायनात में तख्लीक फरमाई अल्लाह करीम ने फरिश्तों को मुकर्रर किया हुआ है। तो इस एतबार से ये भी एक इल्म है। तो ये चूंकि फरिश्तों के पास ये इल्म नहीं था, अल्लाह के पास था, तो उन्होंने अपने इल्म के मुताबिक ये सवाल किया। बहरहाल ये सवाल तो था जो अल्लाह ने फरमाया कि ये चीजों का इल्म या ये चीज है आप बता दो अगर सच्चे हो। तो फिर मजीद इसका जवाब अल्लाह करीम आयत 32 में देता है, वो क्या है, फरमाया कालू सुबहानका ला इल्म लना, बल्कि फरिश्ते जवाब देते हैं कालू सुबहानका ला इल्म लना, कहा मेरे मालिक, फरिश्तों ने कहा कि हमारा जो इल्म है वो नक्स है, नक्स शुदा है, नक्स शुदा से मुराद ये है नामुकम्मल है, लिमिटेड है, लिमिटेशन है हमारी, उस लिमिट के अंदर रहकर हमें पता है, लेकिन आपका जो इल्म है मेरे मालिक वो इन तमाम नक्स और कमजोरियों से पाक है। यानी अल्लाह करीम का जो इल्म है वो कामिल है, मुकम्मल है। तो अब ये फरिश्तों ने इकरार कर लिया, कालू सुबहाना का, मेरे मालिक आप तो पाक हैं, अब हमसे पूछ रहे हैं, आप तो पाकीजा हस्ती और शख्सियत है, ला इल्म लना, हम नहीं जानते, इल्ला मा अल्लमतना, सिवाय उस इल्म के जो आपने हमें सिखाया है, हमारे पास तो वही इल्म है ना, जो मेरे मालिक किसने सिखाया है, आपने सिखाया। फरमाया इन्नक अंतल अलीमुल हकीम, बेशक मेरे मालिक आप खूब जानने वाले हैं और खूब हिकमत वाले हैं। अब ये समझिए आयत नंबर 33 में मजीद अल्लाह क्या फरमाते हैं, कौल या आदम अंबिकहुम बिअस्माइहिम, अब अल्लाह करीम ने आदम अलैहि सलाम को बताया, बुलाया और कहा कि बताओ इनके नाम क्या है। तो फरम्मा अंबाअहुम बिअस्माइहिम, आदम अलैहि सलाम ने सब चीजों के नाम क्या कर दिए, बता दिए। तो अल्लाह फरमाता है कौल अलम अकुल लकुम, मैं कहता नहीं था, कौल अलम अकुल लकुम, करीब आ जाए प्लीज, आप करीब करीब तशरीफ लाए, कौल अलम अकुल लकुम, मैं कहता नहीं था आप लोगों को कि इन्नी अलम गई बस समावाति वल अर्द, मैं तो जानता हूं जमीन का इल्म आसमान के इल्म को। फरमाया व आलम मा तुबदूना, जो जमीन में चीजें जाहिर हैं, जो आसमान की चीजें जाहिर हैं, कौन जानता है, अल्लाह सुभान तआला जानता है। हुमा कुंतुम तक्तुमून, चाहे वो जमीनी इल्म हो, चाहे वो आसमानी इल्म हो, चाहे वो छुपा हुआ हो, जाहिर और छुपे हुए को भी कौन जानता है, कौन जानता है, अल्लाह सुभान। तो चूंकि ये जो मुकालमा चल रहा है किसके दरमियान चल रहा है, अल्लाह और फरिश्तों के दरमियान, और इसके बीच में अल्लाह करीम क्या कर रहा है, मुशावरत कर रहा है, मीटिंग कर रहा है। अब गोया कि अब यूं समझ लीजिए कि जो अमीर होता है जमात का, जो अमीर होता है या
खलीफा होता है मुल्क का, तो वो मुशावरा तो जरूर करता है, मीटिंग्स बुलाई जाती हैं, और जो सही राय आए उनके अगर नतीजे में या उनके जहन में उनके मुताबिक ये सही चीज नहीं है, तो उसको चाहे तो वो एक्सेप्ट करे या ना करे। अच्छा, एक बात और भी समझ लीजिए, बहुत अहम पॉइंट है, वो क्या है? वो ये है कि ये जो खलीफा होता है ना, खलीफा, मैंने आपको, आप नहीं थे मेरे ख्याल में, मैंने दर्श के शुरू में बताया कि इंग्लिस्तान की मैंने मिसाल दी, इंग्लिस्तान और दिल्ली के जो बड़े उम्र वाले लोग हैं वो जानते होंगे, 1947 1947 में पाकिस्तान बनने से पहले हमारे साथ जो मामला थे, जो अंग्रेजों की हुकूमत थी उसमें जो वक्त का हाकिम था, अब वो क्या करता था, दिल्ली में जो रहने वाला वॉइस राय जो होता था उसको वो हुक्म देता, आप उसके हुक्म पर वो अमल करवाता। अच्छा, जब उनकी तरफ से बादशाह की तरफ हुक्म नहीं आता था तो फिर वो क्या करता था, वो इलाकाई सतह पर देखता था कि किसके लिए ये हुक्म सही है। इलाके की सतह पर अगर ये बात या हुक्म या अमल सही है तो वो अपनी तरफ से क्या करता था, उस पर इंप्लीमेंटेशन करवा देता था, अमली तौर पर एक जो है आप काम करवा देता था। यही वो अंबिया अलैहिस्सलाम की बात है, अल्लाह की तरफ से जो हुक्म आता है अंबिया अलैहिस्सलाम को जो मिलता है, इन हुवा इल्ला वहयू यूहा, तो वो हुक्म जो है वो हम तक पहुंच जाता है। अलबत्ता जो जदीद चीजें होती हैं, जैसे आजकल मोबाइल फोन्स आ गए, नई टेक्नोलॉजी आ गई है, वो चीजें अगर दीन में नहीं है तो फिर वो जो खलीफा होता है वो फिर उसमें क्या करता है, सोच विचार करता है, इस्तिम्बात करता है कि क्या चीज सही है और क्या चीज गलत है। गलत को वो साइड पे कर लेता है और जो सही चीज होती है उसे निकाल लेता है और फिर उसमें क्या करता है, अमल कर देता है। यही चीज एक एतबार से फिका कहलाती है, एक एतबार से क्या कहलाती है, फिका कहलाती है। तो यही वो दौर चला आ रहा है कि अल्लाह करीम ने अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा, मखलूक को सही रास्ता बताओ, और अब जब अंबिया अलैहिस्सलाम की तकमील हो चुकी है मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अब हम में से हर आदमी वो नाइब है, यानी अल्लाह का पैगाम पहुंचाने वाला है एक दूसरे को। अब मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको बताऊं कि कुन तुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ, ये नेकी की दावत है, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। वतनहौना अनिल मुनकर, ये बुरे काम है इससे आपने और मैंने रुकना है, नहीं करना। तो ये अंबिया अलैहिस्सलाम की चुके अब वो लिस्ट क्या हो चुकी है, खत्म। आखिरी नबी कौन है, माकान मोहम्मद अबाहदी मिर रिजालिकुम वराकर रसूलुल्लाह व खातमन नबी। आखिरी नबी कौन है, जरा लाऊ बताइएगा, आवाज नहीं आ रही, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब चूंकि जो वो तालीम हमें दे रहे थे, अब मेरी और आपकी जिम्मेदारी है इस बात को आगे पहुंचाना, ठीक है, कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। चलें जी, इस पे इक्तिफा करते हैं, अल्लाह करीम से दुआ है कि वो जनाब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल और मुकम्मल इत्तिबा करने की तौफीक अता फरमाए। वमा